वेलकम टू माय चैनल ईज लाइफ विद तनीषा। आज ये पिज़्ज़ा की रेसिपी मैं बताने जा रही हूँ। इंग्रेडिएंट्स है शिमला मिर्च मैंने लंबा काटा है, कॉर्न, टमाटो सॉस, चिली सॉस, टमाटर और प्याज मैंने स्लाइस किया है लंबा लंबा। ये है अमूल का बटर। ये फन फूड का पिज़्ज़ा टॉपिंग्स है। मैंने ये मेयोनीज लिया है फन फूड्स का, और ये फन फूड का पिज़्ज़ा टॉपिंग्स है। और ये मैंने मोज़रेला चीज़ लिया है। और ये पिज़्ज़ा बेस इजीली आपको कोई कॉन्फेक्शनरी में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। मैंने पहले इसे इसमें चाकू से छेद कर दिया है ताकि इसमें कुछ भी जाए तो अच्छे से इसमें सॉफ्ट हो जाए। अब पहले बटर का लेयर लगाएंगे हम अच्छे से, ताकि ऊपर का बेस थोड़ा सॉफ्ट रहे। हम बटर को अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे पूरे बेस पे। ये स्प्रेड हो चुका है पूरा। अब इसमें हम फन फूड का पिज़्ज़ा टॉपिंग्स लगाएंगे, जो कि मार्केट में काफ़ी अवेलेबल रहता है। आपको कहीं भी ये वी मार्ट, विशाल मेगा मार्ट या बिग बाज़ार में या कॉन्फेक्शन में कहीं भी अवेलेबल हो जाएगा। पिज़्ज़ा टॉपिंग्स लगाने के लिए आपको बहुत अच्छा इसका टेस्ट रहता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये देखिए पूरा स्प्रेड हो गया है। हम इसे अच्छे से लगाएंगे। अब हम फन फूड का मेयोनीज, वेज मेयोनीज लगा रहे हैं ताकि थोड़ा क्रीमी टेक्सचर रहे और चीज़ का थोड़ा सा ज़्यादा टेस्ट आए, क्योंकि मेयोनीज थोड़ा चीज़ी जैसा लगता है, इसीलिए ये ज़्यादा अच्छा लगता है। अब हम इसे पिज़्ज़ा टॉपिंग से इसे पिज़्ज़ा बेस को अच्छे से तैयार करेंगे। प्याज मैंने ले लिया है, इसे मैं लगा रही हूँ। आप अपने ढंग से कैसे भी रखें इस पिज़्ज़ा बेस पे। मैं ऐसे ही पिज़्ज़ा बेस पे प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, कॉर्न में रखूँगी। मैं हमेशा ही पिज़्ज़ा घर पे ही बनाना पसंद करती हूँ। ऐसे डोमिनोज़ का पिज़्ज़ा मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, बट घर में पिज़्ज़ा अगर आप बनाते हो तो आपको फीलिंग ही अलग आएगी कि आपने खुद अपने हाथों से पिज़्ज़ा बनाया है। ये काफ़ी यम्मी लगता है। मैंने अब शिमला मिर्च पिज़्ज़ा बेस पे लगा दिया है। आप अपने तरीके से किसी भी तरह से रख सकते हैं। टमाटर अगर आपको अच्छा लगता हो तभी आप रखिएगा। इसमें टॉपिंग्स कुछ भी आप डाल सकते हैं। मैंने टमाटर भी सिर्फ सारी रखा है, और कॉर्न ये मैंने बॉईल करके रखा था। थोड़ा सा अगर आप गुनगुने पानी में से बॉईल कर लेंगे तो ये ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। हम पूरा अच्छे से कॉर्न को पिज़्ज़ा बेस पे रख देंगे। अब हम इसमें टमाटो सॉस, चिली सॉस का हमने पेस्ट बना लिया है एक ही में, और इसमें मैंने चिली फ्लेक्स भी डाल दिया था ताकि मुझे अलग से इसे चिली फ्लेक्स डालने की ज़रूरत ना पड़े। अच्छे से हम इसे सॉसी बना देंगे। अब इसमें हम चीज़ ग्रेट करेंगे। आपको जितना चीज़ खाना है आप उसी हिसाब से डालिए, क्योंकि जब हम घर में बना रहे होते हैं तो चीज़ अपने ही हिसाब से डालते हैं। हमें ज़्यादा खाना है तो हम ज़्यादा डालेंगे, कम डालना है तो कम डालेंगे। अगर फ्रेंड्स आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और बताइएगा ज़रूर ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और बेल को ज़रूर हिट कीजिएगा ताकि मेरी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। ये मैंने अच्छे से चीज़ ग्रेट कर लिया है। अभी हम इसमें सॉस, चिली सॉस का पेस्ट फिर से डालेंगे। मेरे यहाँ थोड़ा सॉसी खाया जाता है, इसलिए मैंने ज़्यादा सॉस डाला है। अगर आप कम खाना चाहते हैं तो आप कम खाइए, आप कम डालिएगा। अब इसे हम
ओवन में डालने जा रहे हैं। मेरा 1200 वॉट का माइक्रोवेव है, मैंने ये सैमसंग का लिया है। और हम इसे टाइमिंग सेट करेंगे, कॉम्बी में डालेंगे। आप देख सकते हैं मैंने कॉम्बी क्लिक किया है 600 वॉट पे 3 मिनट के लिए। मैंने 3 मिनट 10 सेकेंड रखा है, क्योंकि अगर 3 मिनट में पिज़्ज़ा तैयार हो जाएगा 10 सेकेंड एक्स्ट्रा। तो बताइएगा ज़रूर कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। सब्सक्राइब एंड लाइक ज़रूर करिएगा। बाय फ्रेंड्स।